अस्सलाम वालेकुम। मैं अभी मौजूद हूँ रावलपिंडी में और ये आप सामने देख रहे हैं कि आज 40 जाफर एक्सप्रेस पेशावर से क्वेटा जाने वाली ट्रेन जो है दोबारा बहाल हो चुकी है और अभी जो है रावलपिंडी से 11:10 पे ये लाहौर और क्वेटा के लिए रवाना होगी। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है ट्रेन के मुसाफिरों के लिए कि क्वेटा से जो है वो ट्रेन सर्विस दोबारा बहाल हो चुकी है। आज G20 गाड़ी को लीड कर रहा है और अभी तक सिग्नल डाउन नहीं हुए। पेशावर से राइट टाइम गाड़ी जो है वो रावलपिंडी पहुंच चुकी है और रावलपिंडी से अब लाहौर और क्वेटा के लिए रवाना होने वाली है। G20 आज बड़ा सजाया गया है क्योंकि ये तकरीबन 1 महीने के बाद जो है दोबारा बहाल हुई है। G20 जो है वो डिटैच होकर आगे जा रहा है, शायद लगेज वैन जो है वो लगाना होगा। बड़ा ज़बरदस्त सजाया हुआ है इंजन। आज दुल्हन की तरह इसको सजाया गया है। इंजन अभी बैक जा रहा है और शायद लगेज वैन जो है वो साइडिंग से पकड़ के लाएगा और साथ गाड़ी के लगाएगा। 4, 5, 6, 7 जो है इंजन नंबर गाड़ी को लीड कर रहा है। अभी शंट हो रहा है और गाड़ी तकरीबन जो है वो लेट हो चुकी है। ये इंजन साइडिंग पे जा रहा है जहाँ पे लगेज वैन खड़ा होगा और उसको यहाँ इंजन के साथ अटैच किया जाएगा और उसके बाद फिर वो ट्रेन के साथ लगाकर गाड़ी जो है वो रवाना की जाएगी। लगेज वैन जो है वो इंजन के साथ अटैच हो चुका है और अब दोबारा इंजन जो है वो आगे आ रहा है और फिर उसके बाद जो है इसको प्लेटफार्म नंबर 3 की जो रेक खड़ा हुआ है उसके साथ अटैच करेगा। G20 4, 5, 6, 7 जो है वो आज गाड़ी को लीड कर रहा है और बहुत ही प्यारा जो है उसको सजाया गया है क्योंकि आज यही समझ है कि रीस्टोर हुई है जाफर एक्सप्रेस तकरीबन 1 महीने के बाद। अब यहाँ से कांटा चेंज करके दोबारा इंजन जो है वो वापस लाइन नंबर 3 पे लेके जा रहे हैं और ये जो लगेज वैन अटैच किया है ये ट्रेन के डब्बों के साथ अटैच करके इसको आगे जो है वो लाहौर और उसके बाद क्वेटा की तरफ लेकर जाएगी ट्रेन साथ। ये जो ट्रैक चेंज हो रहा है, ये जो सामने आपको कैबन नज़र आ रहा है, यहाँ पे जो बंदा खड़ा हुआ है वो
स्टेशन मास्टर साहब के इंस्ट्रक्शन पे ट्रैक जॉइंट चेंज करता है और उसके बाद फिर गाड़ी जो है उसी लाइन पे चली जाती है। इसमें ड्राइवर का कोई कमाल नहीं होता, सिर्फ जो है वो कांटे वाला जिसे कहते हैं वो ट्रैक की पोजीशन चेंज करता है और उसी मुताबिक गाड़ी जो है वो चेंज हो जाती है। जैसे ही ये ट्रेन के साथ अटैच होगा उसके बाद फिर प्रेशर टेस्ट होगा और उसके बाद फिर गाड़ी जो है वो रवाना होगी। पहले दिन ही गाड़ी जो है तकरीबन आधा से पौना घंटा लेट हो चुकी है रावलपिंडी स्टेशन पे। गाड़ी चलाने के असूल के मुताबिक जब भी कोई गाड़ी चलती है तो उसके लिए स्टेशन मास्टर जो है अगले स्टेशन से परमिशन मांगता है कि क्या मैं गाड़ी चला लूँ, ट्रैक क्लियर है। और फिर उसके बाद ये जो रेड आपको सिग्नल नज़र आ रहा है एडवांस स्टार्टर, पहले ये डाउन होगा, उसके बाद जो है स्टार्टर सिग्नल डाउन होगा, उसके बाद जो है गाड़ी जो है वो ट्रेन ड्राइवर जो विसल करेगा और गाड़ी स्टेशन गार्ड के सिग्नल के बाद जो है वो गाड़ी को चलाएगा। अभी तक एडवांस स्टार्टर जो है वो डाउन नहीं हुआ। जैसे ही एडवांस स्टार्टर डाउन होगा उसके बाद फिर स्टार्टर सिग्नल डाउन होगा और उसके बाद फिर गाड़ी जो है वो चलेगी। जी, अब देख रहे हैं कि एडवांस स्टार्टर जो है वो डाउन हो चुका है, यानी कि रावलपिंडी को चकलाला से परमिशन मिल गई है कि आप गाड़ी चला दें, ट्रैक क्लियर है और इस ट्रैक पे कोई गाड़ी जो है वो ब्लॉक सेक्शन में नहीं है। एडवांस स्टार्टर के बाद जो है स्टार्टर सिग्नल जो है वो भी डाउन हो चुका है और गाड़ी जो है तकरीबन अब अंडर प्रोसेस है और प्रेशर टेस्ट हो रहा है, जिसमें गार्ड और ड्राइवर जो है वो प्रेशर टेस्ट कर रहे हैं इंजन और ब्रेक पे। जैसे ही प्रेशर टेस्ट कंप्लीट हो जाएगा तो गाड़ी जो है वो विसल करेगी और फिर उसके बाद गार्ड सिग्नल के बाद गाड़ी रवाना होगी। लेकिन अब सिग्नल जो है वो डाउन हो चुके हैं, स्टेशन मास्टर साहब की तरफ से ओके है कि आप गाड़ी चला सकते हैं। अब गाड़ी जो है वो मैकेनिकल चेक होगी और उसके बाद प्रेशर टेस्ट के बाद जो है गाड़ी अगर फिट हो जाएगी तो ड्राइवर विसल करेगा। 6 नंबर लाइन पे आप देख रहे हैं कि एक माल गाड़ी जिसमें इंजन और ब्रेक जो है वो भी रेडी खड़े हैं, लेकिन इसको रोक लिया गया है क्योंकि इससे पहले जो है वो जाफर एक्सप्रेस को चलाया जाएगा। ट्रैक के अंदर फ़ोन सुनना बड़ा ख़तरनाक काम है, लेकिन हमारे लोग जो हैं इस चीज़ से बाज नहीं आते। गाड़ी की अभी स्टार्टिंग विसल नहीं हो रही, काफ़ी देर से वेट कर रहे हैं। जाफर एक्सप्रेस का स्टार्टिंग विसल हो चुका है। 4, 5, 6, 7 जो है GU20 उसको लीड कर रहा है और गाड़ी तकरीबन आधा से पौना घंटा लेट जो है वो रावलपिंडी से क्वेटा और सिबी के लिए रवाना हो रही है। मोस्टली ये होता है कि गाड़ी जब प्लेटफॉर्म से चलती है तो उसके बाद पैसेंजर दौड़ कर आ रहे होते हैं और उसके बाद दोबारा गाड़ी रोकी जाती है। गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता प्लेटफॉर्म छोड़ रही है।
क्योंकि मोस्टली जो है पैसेंजर दौड़ रहे होते हैं या जो छोड़ने आए होते हैं वो छलांगे लगा रहे होते हैं। जाफर एक्सप्रेस चाली टाउन रावलपिंडी से सिब्बी और क्वेटा के लिए रवाना हो रही है। गाड़ी अब प्लेटफार्म ऐसा ऐसा छोड़ने के बाद जो है वो मेन लाइन पे आएगी और ये कांटों पे स्पीड जो है वो 8 किलोमीटर की स्पीड होती है। GU 2456। ये देखो ये चढ़ गया